ये आदमी ने चिड़ियाघर की टिकट नहीं खरीदी, इसलिए वो दीवार फाद कर अंदर चला गया। लेकिन उसे पता नहीं था कि वो सीधे बाघों के पिंजरे में कूद गया है। जैसे ही वो नीचे गिरा, बाघों ने उसे देख लिया। एक बाघ ने तुरंत हमला कर दिया। लोग जोर जोर से चिल्लाने लगे और चिड़ियाघर के कर्मचारी मदद करने पहुंचे। उन्होंने पटाखे और पानी की तेज धार से बाघों को डराने की कोशिश की, लेकिन बाघ तभी रुके जब पुलिस ने उनमें से एक को गोली मार दी। करीब 1 घंटे बाद आदमी को बाहर निकाला गया और अस्पताल ले जाया गया, लेकिन चोटें इतनी गंभीर थी कि उसकी जान नहीं बच सकी।